हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है काजल और आप देख रहे हैं एमके इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आप देख सकते हो मेरे पास एक CA220 एम्पलीफायर आया है। इसका प्रॉब्लम आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हो ये स्टेस प्ले कंपनी का है ये, और CA220 है। और इसमें देख सकते हो आप दोनों चैनल इसका। तो इसका प्रॉब्लम है, देख सकते हो एक साइड ये जो चैनल ए है, ये चैनल 1 इसका कोई साउंड नहीं आ रहा था। तो आप देख सकते हो मैं चेकिंग कर रहा हूँ। आप देख सकते हो पीछे का जैक लगा रहा हूँ मैं। आप देख सकते हो अभी रेडी हो गया। पीछे का जैक लगा के मैं चेक कर रहा हूँ। अब देख सकते हो ये जो चैनल ये है, कोई भी साउंड नहीं आ रहा था इसमें। आप देख सकते हो चैनल बी में साउंड आ गया है। जो सिग्नल का LED है वो ग्लो हो रहा है, लेकिन चैनल ए में कोई भी सिग्नल LED ग्लो नहीं हो रहा है इसमें, देख सकते हो। और चैनल बी में ओके है। चैनल ए में कोई भी साउंड नहीं आ रहा था, और जैक दोनों लगा दिया है। और जो स्पीकर है चैनल ए में लगा दिया मैंने, लेकिन कुछ भी साउंड नहीं है। और चैनल बी में लगाने के टाइम साउंड आ रहा है, ओके साउंड, एकदम परफेक्ट साउंड आ रहा था। और इसमें कोई भी साउंड नहीं आ रहा। तो मैं कैमरा को पहले सेट कर लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ खोल के चैनल को। आप देख सकते हो मैं चैनल को खोल दिया है, क्योंकि काम करने के लिए आसानी हो। तो आपको पहले चेक कराता हूँ वोल्टेज। जो चैनल ख़राब है, या तो फिर वो जो पीछे का ऑडियो बोर्ड होता है वो ख़राब हो सकता है, ऑडियो इनपुट बोर्ड। तो पहले चैनल को चेक कर लेते हैं। आपको देख सकते हो, अब मैं बेस वोल्टेज चेक करा के दिखा रहा हूँ। देख सकते हो एक साइड चैनल का बेस वोल्टेज, बायस वोल्टेज एकदम हाई है, और एक साइड में एकदम लो है। आप देख सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पे 0.1 वोल्ट है एक साइड, और एक साइड देख सकते हो 0.5। और आप दूसरे साइड को चेक करा के दिखाता हूँ। आप देख सकते हो एक साइड 0.3 और एक साइड 0.29, मतलब सेम ही है। तो उस साइड तो ओके था, अभी इस साइड में प्रॉब्लम है। आप देख सकते हो 0.1 और यहाँ पे 0.5 दिखाई दे रहा है, जो कि गलत है। दोनों साइड सेम सेम होना चाहिए, नहीं तो ये ट्रांजिस्टर बार बार उड़ सकता है। तो अभी देख सकते हो 0.1 इस साइड में और 0.5 इस साइड में। दोनों साइड बायस वोल्टेज सेम होना चाहिए, नहीं तो ट्रांजिस्टर बार बार उड़ सकता है आपका, और साउंड भी उतना क्लियरिटी से नहीं आएगा। और ये जो हीट सिंक है ये भी बहुत ज़्यादा हीट होगा। तो उस साइड में तो ठीक है, देख सकते हो आप दोनों साइड 30 वोल्ट करके है। जा 30 से 0.30 से 25 तक होना चाहिए, 25 से 30 तक। इसके अगर ऊपर जाए तो प्रॉब्लम हो सकता है, आपका ट्रांजिस्टर उड़ने का चांस ज़्यादा हो सकता है।
तो इसीलिए ये बायस वोल्टेज सेट करना बहुत ज़रूरी है। तो अभी बायस वोल्टेज को चेक करेंगे और देखेंगे कहाँ पे प्रॉब्लम है। और ये बायस वोल्टेज ख़राब होने से भी साउंड आएगा, लेकिन इस केस में साउंड नहीं आ रहा है। तो ये मैंने चेक किया है, ऑडियो तो इसमें आ रहा था, ये जो चैनल है इसमें ऑडियो आ रहा था। हाथ लगाने से जो ऑडियो का मेन वो जो ऑडियो बोर्ड होता है पीछे का, उसी से प्रॉब्लम होगा। ये पीछे जो ऑडियो बोर्ड होता है उसमें से प्रॉब्लम होगा, इसलिए यहाँ पे कोई भी ऑडियो नहीं आ रहा था। लेकिन जब मैं ऑडियो जैक खोल के हाथ लगा रहा था या तो फिर ट्वीजर लगा के चेक कर रहा था, तो ऑडियो तो आ रहा था इसमें, मतलब चैनल ठीक है। लेकिन इसमें बायस वोल्टेज का फॉल्ट है। तो अभी चेक करते हैं। बायस को सेट करने के लिए देखते हैं बायस सेट होता कि नहीं है पी सेट से। तो आप देख सकते हो यहाँ पे 25 वोल्ट में सेट कर दिया। और इस साइड में देख सकते हो यहाँ पे कोई वेरिएशन नहीं है, जो पी सेट घुमाने से वेरिएशन होना चाहिए। तो दोस्तों मैंने पी सेट को चेंज कर दिया, अभी देख सकते हो वोल्टेज अभी इस साइड में ओके है और उस साइड में भी ओके है, आप देख सकते हो। और पी सेट को मैं रिप्लेस कर दिया, आप देख सकते हो 0.25 इस साइड में और उस साइड में भी 0.25, आप देख सकते हो। तो अभी ओके हो गया। तो अभी ऑडियो देख के चेक करते हैं। फिर भी ऑडियो नहीं आएगा, मेरे को पता था, क्योंकि इसमें ऑडियो बहुत ही ख़राब है कि ये चैनल बी का ऑडियो आ रहा था, चैनल ए का ऑडियो नहीं आ रहा था, इसीलिए ऐसा प्रॉब्लम हो गया था। तो अभी देख सकते हो ये जो बायस वोल्टेज मैंने सेट कर दिया, दोनों साइड सेम सेम वोल्टेज है 0.25, मतलब समान लोड लेगा अभी दोनों चैनल, मतलब दोनों जो ए सॉरी जो दोनों एन पी एन ट्रांजिस्टर और पी एन पी जो ट्रांजिस्टर होता है दोनों साइड सेम लोड लेगा अभी। तो फिर भी साउंड नहीं आया था। तो अभी ऑडियो बोर्ड को खोल के चेक कर लेते हैं। तो मैं ऑडियो बोर्ड को खोल लेता हूँ, आप देख सकते हो मैंने ऑडियो बोर्ड को खोल लिया, क्योंकि प्रॉब्लम इसी में है। और जो चैनल में प्रॉब्लम था वो भी प्रॉब्लम है, लेकिन उसमें क्या होता है, अगर वो आप ठीक नहीं कर दोगी तो 2-1 दिन में फिर से ट्रांजिस्टर ख़राब होकर आपके पास रिटर्न आएगा। तो उसको सेट करना बहुत ज़रूरी है, दोनों चैनल का बायस वोल्टेज सेम होना चाहिए। तो आप देख सकते हो मैंने दोनों चैनल को खोल के और जो पीछे का जो ऑडियो बोर्ड है इसको खोल दिया। और इसमें जो ऑप एम आईसी होता है, ये 6 ऑप एम आईसी है इसमें। तो अभी देखते हैं, एक साइड तो ओके काम कर रहा है और एक साइड काम नहीं कर रहा है, या तो फिर एक या तो फिर दो ऑप एम आईसी ख़राब हो सकता है इसमें। तो पहले ऑडियो बोर्ड को खोल लेते हैं। और दोस्तों अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक शेयर कमेंट कर देना, क्योंकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लाता हूँ। तो आप देख सकते हो मैं ऑडियो बोर्ड को खोल लिया और जो ऑडियो जैक है इसको भी खोल के चेक करता हूँ कौन सा लाइन कहाँ पे गया है। तो आप देख सकते हो दोस्तों ये जो आईसी है ये थोड़ा हीट हो रहा है, मेरे को लग रहा है कि हाथ लगाने से बहुत हीट हो रहा है। तो ये आईसी को पहले रिप्लेस करते हैं और उसके बाद देखते हैं क्या होता है, इसमें साउंड आता है कि नहीं। ये आईसी हीट हो रहा है, जो 6 आईसी है उसमें से ये ज़्यादा हीट हो रहा है। इसका नंबर है, सॉरी दोस्तों आपको तो नंबर
दिखा नहीं सकता क्योंकि ये इतना छोटा है। इसका नंबर मेरे को ठीक से दिख नहीं रहा है, तो आपको देख के मैं बता देता हूँ। ये इसका नंबर है LA 833 इसका नंबर। ये एक ओपन आईसी होता है। ये डुअल ओपन आईसी होता है इसमें। तो आईसी को खोल के एक नया आईसी ले लेता हूँ। मेरे पास 833 का नंबर का आईसी नहीं है। आपको नंबर दिखाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन आपको ठीक से दिखेगा नहीं ये नंबर। तो आपको नंबर दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं। तो मैं बता दे रहा हूँ, LA 833 नंबर है इसका। तो इसके जगह पे मेरे पास ये आईसी नहीं है। इसकी जगह में मैं 4558 लगा दूंगा। 4558 जो नंबर होता है 4558, वो नंबर लगा दूंगा अभी, क्योंकि वही सेम आईसी है। इसका जो नंबर है सेम काम करता है यो, क्योंकि उसमें डबल ऑप एम होता है, उसमें भी इसमें भी। और पिन आउट भी सेम है, मैंने चेक किया डाटा शीट में, तो काम कर जाएगा, कोई बात नहीं। ये आईसी मेरे को मार्केट में मिला नहीं तो मैं लगा देता, लेकिन मेरे को मिला नहीं, तो इसीलिए मैं अभी इसको लगा दूंगा। और काम सेम करता है, कोई अलग नहीं है। किसी किसी बोर्ड में 4585 लगा हुआ होता है। सॉरी, 4585 नहीं, 45, आप देख सकते हो नंबर 4558 होता है नंबर। तो अभी इसको लगा के फिर चेक करेंगे और उसके बाद देखेंगे। देखते हैं, ये SMD आईसी है। तो अभी इसको लगा लेते हैं, ठीक से सोल्डरिंग कर लेते हैं। और दोस्तों, अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक शेयर कमेंट कर देना, क्योंकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लाता हूँ। और एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है और टाइम भी बहुत लगता है एक वीडियो बनाने में। आप लोगों को काट कूट के छोटा करके दिखाता हूँ, नहीं तो इतना बड़ा वीडियो आप लोग देखोगे नहीं, इसलिए मैं छोटा करके दिखाता हूँ। जो जो काम का चीज़ होता है वही आपको दिखाता हूँ। और उस साइड में जो पी सेट मैंने चेंज किया आपको दिखाया नहीं, क्योंकि उसमें जो मैं कैमरा रिकॉर्डिंग का बोताम दबाया था, लेकिन वो रिकॉर्डिंग हुआ ही नहीं। बाद में मेरे को पता चला रिकॉर्डिंग हुआ नहीं, तो कोई बात नहीं। तो आप लोगों को मैं बता दे रहा हूँ, जो पी सेट था वही ख़राब था। वो पी सेट को खोल कर चेंज किया तो अभी सही हो गया, जो उसका बायस वोल्टेज था ट्रांजिस्टर का। तो कोई बात नहीं, आप लोगों को ये चीज़ दिखाने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि ये जो ऑडियो बोर्ड का ही फॉल्ट था पहले से ही। और उसमें जो पी सेट ख़राब था फिर भी साउंड आएगा, अगर ऑडियो बोर्ड सही रहेगा फिर भी साउंड आएगा, लेकिन वो साउंड क्वालिटी नहीं आएगा, उसमें फटा फटा हुआ आ सकता है लो वॉल्यूम में। तो कोई बात नहीं। और उसी तरह सेम जो बायस वोल्टेज था वैसे ही चल रहा था, और एक दो भाड़े पे दिया था जो उसी में ख़राब हो गया था, ये जो पीछे का बोर्ड है, इसीलिए वैसे चल रहा था। नहीं तो अगर वो ज़्यादा दिन भाड़े पे दिया होता
तो वो जो ट्रांजिस्टर है उसमें ख़राब हो जाता है। कोई 1 2 3 4 ट्रांजिस्टर भी ख़राब हो सकता था, लेकिन उसमें एक दिन भरा देख के वो ख़राब हो गया एम्पलीफायर, वो साइड में साउंड नहीं आ रहा था, इसलिए वो ट्रांजिस्टर भी बच गया, नहीं तो वो भी ख़राब हो सकता था। तो आप देख सकते हो मैं इसको लगा लिया। और एसएमजी जो होता है इसमें जो लेग होता है ये थोड़ा छोटा छोटा होता है, दो टांग एक साथ लगने से प्रॉब्लम हो सकता है, तो इसीलिए मैं ध्यान से लगाया। आप लोग भी ध्यान से लगाना, क्योंकि इसमें दो लेग एक साथ में टच हो जाए तो प्रॉब्लम हो सकता है बाद में, जो आईसी ख़राब भी हो सकता है, बोर्ड भी जल सकता है, क्योंकि इसमें माइनस प्लस 15 वोल्ट आता है आईसी में। तो आप देख सकते हो मैंने लाइन दे दिया। और अभी ऑडियो चेक करेंगे, ऑडियो आता है कि नहीं। आप देख सकते हो कोई भी ऑडियो नहीं आया है, तो मैं चेक कर रहा हूँ, ऑडियो नहीं आया है। और भी आईसी ख़राब हो सकता है कोई भी। तो आप देख सकते हो मैं ऑडियो बोर्ड को खोल लिया, ये आईसी तो मैंने रिप्लेस कर दिया। अभी ये आईसी मेरे को ख़राब लगा, क्योंकि इसमें से आप देख सकते हो यहाँ पे एक वोल्टेज आ रहा है, मीटर पे मैंने चेक किया, यहाँ पे 14 वोल्टेज आ रहा है, जो कि -14 वोल्ट, और जो कि यहाँ पे 14 वोल्ट -14 वोल्ट नहीं आना चाहिए यहाँ से। आपको मीटर दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये नंबर भी नहीं मिलता है, नहीं दिखाई दे रहा है अभी। ठीक है कोई बात नहीं, आपको दिखाता हूँ। ये जो लाइन होता है, ये लाइन, ये जो चैनल बी का आउट है, इसमें कोई भी 14 वोल्टेज नहीं आ रहा है इसमें से, और इसमें कोई वोल्टेज नहीं है, -14 वोल्टेज नहीं है इसमें। ओके, और इसमें -14 वोल्टेज आ रहा है एक साइड, जो चैनल 1 के लिए आता है जो आउटपुट, उसमें -14 वोल्ट आ रहा है। तो इसका प्रॉब्लम है इसमें, आपको दिखाने का कोशिश करता हूँ। तो पहले कैमरे को सेट करके आपको चेक कराता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे -14 वोल्ट आ रहा है, आप देख सकते हो, जो कि यहाँ पे 0 वोल्ट होना चाहिए। और जो उस साइड में, उस साइड का जो होता है, ये जो लाइन होता है, इसमें कोई भी वोल्टेज नहीं आ रहा है। आप देख सकते हो इसमें कोई भी वोल्टेज नहीं आ रहा है। इस साइड ओके है, जो साइड में वोल्टेज नहीं आ रहा है वो ओके है, ठीक है। और ये जो आईसी है इसमें से वोल्टेज आ रहा था -14 वोल्ट, इसी आईसी से आ रहा था। तो अभी देख सकते हो माइनस, और ये जो आईसी है यही ख़राब लगा मेरे को, तो अभी इसको भी रिप्लेस कर देंगे। क्योंकि ये डुअल ऑप एम आईसी होता है, अगर एक साइड ख़राब हो जाए तो एक साइड का ऑप एम आईसी ख़राब हो तो जो चैनल 1 है वो नहीं चलेगा, या तो फिर बी साइड का भी ख़राब हो सकता है। एक ही आईसी से एक साइड का ओके है और एक साइड का प्रॉब्लम है, इसलिए ये काम नहीं कर रहा है। उस साइड का डायरेक्ट वोल्टेज आउट कर रहा है, तो अभी उसकी जगह पे एक नया रिप्लेस कर देंगे अभी। तो पिन को ठीक से सोल्डरिंग कर लेते हैं, और जो पेस्ट है उसको लगा लिया मैंने, नहीं तो ठीक से जो लेग होता है इसमें डिशोल्डरिंग होता है, एक आधा पिन डिशोल्डरिंग हो जाएगा तो ये लाइन नहीं मिलेगा, तो ठीक से प्रॉब्लम हो सकता है, मैं साउंड नहीं आ सकता है।
तो इसलिए ठीक से पेस्ट लगा के काम करना होगा इसमें, क्योंकि मेरे को एक दिन ऐसा हो गया था, नीचे से शोल्डरिंग नहीं हुआ था, मैं चेक कर रहा था ऊपर से शोल्डरिंग हो गया। बाद में मेरे को पता चला, बहुत ढूंढने के बाद पता चला नीचे से जो शोल्डरिंग है वो बोर्ड के साथ टाच ही नहीं हुआ, इसीलिए पेस्ट लगाना बहुत ज़रूरी है। तो ये सेम नंबर का आईसी है, आप देख सकते हो मैं लगा रहा हूँ। ये 4583 8, सॉरी 4558 नंबर का ये आईसी होता है। और दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मैं अभी शोल्डरिंग कर रहा हूँ, ठीक से शोल्डरिंग करके फिर से चेक करूँगा। इस बोर्ड में कोई चीज़ ख़राब नहीं होता है, वो दो एक रजिस्टर होता है एसएमडी का रजिस्टर, वो भी ख़राब हो सकता है, या फिर कोई जेनर डायोड होता है वो शॉर्ट हो सकता है, और आईसी ख़राब होता है, और कुछ नहीं है इसमें ख़राब होने के लिए। तो आप देख सकते हो मैं शोल्डरिंग कर रहा हूँ इसमें। और दोस्तों मेरे वीडियो को कमेंट करो, लाइक करो, क्योंकि बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, और सब्सक्राइब कर दिया करो, इसी तरह आप लोगों को नया नया वीडियो मिलेगा और सीखने को भी मिलेगा। और फ्री है, कोई सब्सक्राइब करने के लिए पैसा नहीं लगता है, फ्री है, आप सब्सक्राइब कर सकते हो मेरे चैनल को। देख सकते हो शोल्डरिंग हो गया है अभी कंप्लीट, और मैं क्लीन कर रहा हूँ, क्योंकि दो लेग एक साथ लगेगा तो प्रॉब्लम हो सकता है। तो अभी वोल्टेज लगा के आपको चेक कराता हूँ, लाइन दे के चेक कराता हूँ यहाँ पे -14 वोल्ट हटा कि नहीं। तो अभी क्लीन भी कर रहा हूँ ठीक से। आप देख सकते हो यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं है, 0.021 ऐसा आ रहा है। तो देख सकते हो यहाँ पे जो -14 वोल्ट था वो चला गया, हटा गया अभी। तो अभी ओके हो गया, देख सकते हो यहाँ पे कोई भी वोल्टेज नहीं है, तो ओके हो गया। आप देख सकते हो अभी फिटिंग करके आपको साउंड सुनाता हूँ। ये छोटा छोटा प्रॉब्लम होता है इसमें, इसको ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है दोस्तों। आप ध्यान से नहीं देखोगे तो ये प्रॉब्लम आप ढूंढ नहीं सकते हो, ये प्रॉब्लम हो सकता है इसलिए। तो देख सकते हो मैं जैक को लगा रहा हूँ, और इसको जैक को लगा के बोर्ड सेट करके आपको साउंड सुनाता हूँ दोनों चैनल का। और आप देख सकते हो रेडी हो गया अभी, क्योंकि इस बोर्ड बोर्ड का ही फॉल्ट था पहले से ही। और जो बायोस वोल्टेज मैंने सेट किया, क्योंकि उसमें सेट नहीं करोगे तो प्रॉब्लम हो सकता है, वो आपको ध्यान देना होगा बायस वोल्टेज, नहीं तो दो एक दिन में फिर से ट्रांजिस्टर उठ जाएगा और आपको फिर से बताएगा कैसे ठीक कर दिया, फिर से साउंड नहीं आ रहा है, जो कि प्रॉब्लम अलग होगा, फिर भी ऐसा बताएगा आपको। तो इसलिए आप वो बायस वोल्टेज को सेट करना आपको ज़रूरी है।